हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल द बर्ड हाउस। फ्रेंड्स, आज का वीडियो लव बर्ड के ऊपर है। अ, इस वीडियो का टॉपिक है कि हाउ टू मेक पेयर ऑफ लव बर्ड्स और लव बर्ड्स का जोड़ा कैसे बनाना चाहिए। फ्रेंड्स, लव बर्ड का अगर आप ब्रीडिंग करवाना चाहते हो या फिर जोड़ा लगवाना चाहते हो तो फिर एक बात तो आपको पहले समझ लेना चाहिए कि ये बजीज और फिंचेस से काफ़ी अलग होता है लव बर्ड का ब्रीडिंग करवाना। आप कह सकते हैं कि ये थोड़ा मुश्किल होता है लव बर्ड का ब्रीडिंग करवाना। वजह कुछ ख़ास नहीं है, ये है कि लव बर्ड्स में मेल और फीमेल का फ़र्क करना बहुत ही मुश्किल है। बेसिकली बिगिनर्स जो होते हैं उसके लिए तो ये काफ़ी प्रॉब्लमेटिक है कि कौन सा बर्ड मेल है और कौन सा बर्ड फीमेल है, ये पता नहीं चलता। बहुत एक्सपीरियंस्ड लोगों को भी ये मालूम नहीं होता कि कौन से मेल और कौन से फीमेल होते हैं लव बर्ड में। वो भी गलती कर बैठते हैं। इसलिए लव बर्ड्स के अंदर इतना डीएनए करवाई जाती है कौन मेल है और कौन फीमेल है ये जानने के लिए। और यही बेस्ट तरीका है लव बर्ड ब्रीडिंग करवाने का। अगर आप महंगी लव बर्ड से ब्रीडिंग करवाना चाहते हो और उसका पेयर लगवाना चाहते हो तो जो बेस्ट तरीका है वो है कि आप डीएनए करवा लो। आपको 250 से 300 रुपये खर्च होगा पर बर्ड डीएनए फिक्सिंग करवाने के लिए। बहुत सारा कंपनीज़ ये अब करते हैं, कलकत्ता में भी करते हैं, आप पूना से भी और बेंगलोर से भी करवा सकते हैं। आपको बर्ड का फीडर जो है वो थ्रू पोस्ट आपको सेंड करना पड़ता है। वो एक अलग टॉपिक है फ्रेंड्स। तो मैं जो बोल रहा था कि डीएनए करवा लेना बहुत ही अच्छा होता है और बेस्ट ऑप्शन होता है। लेकिन अगर आपके पास आप जो बर्ड खरीद रहे हो वो उतना महंगा नहीं है, वो रोज़ी ग्रुप का बर्ड है, ऐसा है तो हमारा कुछ लोगों का बजट नहीं होता है उतनी कि हम डीएनए करवा ले सारे बर्ड को। तो आप ये तरीका इस्तेमाल कर सकते हो जो मैंने भी किया है, और आप लोगों को मैं वही दिखाऊंगा कि मैंने कैसे पेयर किया है लव बर्ड का। फ्रेंड्स, मैंने जब बच्चे बर्ड ख़रीदा था तो मैंने सारे बर्ड एक ही केज में छोड़ रखा था, जैसे कि आप देख रहे हो। अ, मेरे पास ज़्यादा बड़ा केज नहीं था, इसलिए मैंने 3-4 केज में ऐसे ही 8 ने 9 करके बर्ड छोड़ रखा था। तो फ्रेंड्स, आप भी जब बर्ड खरीदो तो 2-4 ऐसे करके मत खरीदो। आप 3 पेयर से स्टार्ट कर सकते हो। 6, 8, 10 बेहतर होगा अगर आप 10-12 बर्ड एक साथ खरीद ले। और फ्रेंड्स, आप बिल्कुल ही यंग बर्ड्स को खरीदो जिसे पट्टे बर्ड कहते हैं। आप बड़ा बर्ड बिल्कुल भी ना लो तो अच्छा है, क्योंकि जो एडल्ट पेयर होता है उनमें काफ़ी सारा प्रॉब्लम होता है, तो फिर ब्रीडर उसको सेल आउट कर देते हैं। आप बच्चे खरीदो तो बेहतर होगा, और बच्चा खरीदने से वो आपके जगह में आपके केज में अच्छी तरीके से सेट भी हो जाएगा। और फिर आप उस सारे बर्ड्स को एक बड़े केज में छोड़ दो। एक बड़े केज में सारे बर्ड्स को छोड़ दो अगर वो एक ही ग्रुप का है। मेरे मतलब रोटी ग्रुप या फिर फिशरी ग्रुप आप अलग अलग करके रखना चाहिए। तो अगर वो एक ही ग्रुप का है तो आप एक बड़ा केज में छोड़ दो। आप जितना भी बड़ा केज एफर्ट कर सकते हो वही बेहतर होगा। और ऐसे करने से आपको आसानी भी होगी, खाना देने में, पानी देने में या फिर सफाई करने में भी आसानी होगी। और वो सारा बर्ड फ्लाइट के लिए, उड़ान के लिए बहुत बड़ा स्पेस पाएगा। तो ऐसे एक ही केज में अब जब सारे बर्ड्स को रख दोगे तो उसका पेयर खुद लेगा। अब देखोगे कि कुछ पेयर वो खुद ही बना लेगा। उसके बाद जो एक्स्ट्रा रह जाएगा आप उसका डीएनए करवा सकते हो।
या फिर किसी एक्सपर्ट से आप पूछ सकते हो, उसको ढूंढते हो, वो वेंट एरिया चेक करके आप मालूम मालूम कर सकते हो कि वो मेल से या फीमेल से जो एक्स्ट्रा रह गया है। ऐसे जब वो ब्रीडिंग के लिए काबिल हो जाए, मतलब कि वो एज पे आ जाए, 10 या 1 साल, 10 महीने या 1 साल का हो जाए, तो अब धीरे सेपरेट कर सकते हो वो सारे पेयर्स को अलग अलग केज में, अगर आप अलग अलग केज में ब्रीड कराते हो। नहीं तो आप ऐसे ही जो कॉलोनी करना चाहते हो तो वहीं पर बॉक्स या मटकी प्रोवाइड कर सकते हो ब्रीडिंग के लिए। लेकिन अब अगर अलग अलग केज में सेट करना चाहते हो हर एक पेयर को, तो आप या तो फिर मटकी ले सकते हो, और जहाँ का सारा बर्ड्स रखे हुए हैं वो मटकी में घुसेगा एक करके, तो आप रात में जाके वो मटकी को निकाल सकते हो, उसमें जो पेयर है उसको एक केज में सेट कर सकते हो। या फिर आप ये तरीका इस्तेमाल कर सकते हो जो किया है। मेरे एक एक केज में 7-8 ऐसे करके बर्ड्स रखे हुए थे, तो मैंने हर एक बर्ड को निकाला करके, और फिर हर एक बर्ड को अलग अलग पार्ट्स में अलग अलग जगह में कलर से लाल रंग कर दिए, अलग अलग मार्किंग कर दिए। तो ऐसे आप करते हो 7 या 8 अलग अलग मार्किंग कर सकते हो। और फिर इसके बाद आपको नोटिस करना पड़ेगा कि कौन से बर्ड के साथ पेयर बनाया हुआ है। आप चाहे तो नोट भी कर सकते हो, आसानी होगी आपको बाद में। आप चेक करें और कि वो 2 बार पेयर है, मतलब कि पेयर जैसे हरकत कर रहा है, एक दूसरे को खिला रहा है, या बाकी सारे हरकत कर रहा है, तो फिर आप उस 2 मार्किंग के मतलब उस पेयर को निकाल के एक केज में सेट कर सकते हैं। और फिर भी उसके बाद भी आप नोटिस करें कि आप ठीक तरीके से 2 बार को पकड़ के केज में डाला है कि नहीं। मैंने भी मेरे सारे लव बर्ड्स का पेयर ऐसे ही बनाया है। मेरे पास लगभग 20 पेयर्स है। तो फ्रेंड्स, इसके बाद भी आप देखोगे कि कुछ पेयर ऐसे होगा कि जो फीमेल या फिर मेल का पेयर हो जाएगा। ये लव बर्ड में कॉमन है, ये हो सकता है। और अगर आप ऐसे नहीं चाहते हो तो फिर आपको डीएनए करवाना पड़ेगा। आशा करता हूँ कि ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा, तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर कीजिए, और आप सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को, क्योंकि मेरे पास जो लव बर्ड्स आप देख रहे हो, मैं उसका प्रोग्रेस भी ले आऊँगा। अभी तो 2 पेयर नहीं अंडे लेती है, उसका पेयर प्रोग्रेस भी मैं टाइम टू टाइम ले आऊँगा। सो गुड बाय फॉर नाउ, हैव ए नाइस टाइम।